कचहरी चौराहा से बराबर होटल लगा रहे हैं। ये 4 व्हीलर वाला साइड ही नहीं दे रहा है। कच्चे कटरा तक बराबर चल रही गाड़ी। हम क्रॉस करने की कोशिश भी करते हैं, साइड ही नहीं दे रहा है। लगभग 20-25 मिनट हो गए, अभी तक कोई साइड ही नहीं दे रहा है। मिनट